हेलो दोस्तों, आप सबों का हमारे यूट्यूब चैनल पिक्सल झारखंड में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं गणपति में जो गणपति के बैक साइड में जो बोर्ड यूज होता है, वो बोर्ड कैसे बनाते हैं, उसका पॉलीसेट आपको कहाँ से मिलेगा, कैसे वायरिंग करना है, कंप्लीट वीडियो मैं आपके लिए लाया हूँ। तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर आपको हमारा वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना और कमेंट करना कि आपको ये वीडियो में अगर कुछ खराबी भी लगे तो भी बता देना कि आपको ये चीज़ समझ में नहीं आया, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा कि और भी अच्छा उसके बारे में बताऊँ। मेरा जो भी कमी है वो आप मेरे को बताओ, कमेंट करो क्या आपको और उसमें क्या वीडियो चाहिए, वो सारा चीज़ें। ठीक है दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता देते हैं, आपको कुछ ये ये जो हम आपको अभी दिखाएंगे ये हमारा 4x4 में है, जो 12x24 का होल हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ से में 12 होल है और ऐसे ही यहाँ पे एक एक करके 24 लाइन है। ठीक है दोस्तों, ये पॉलीशीट 4x4 का है। हमारे पास आपको 3x3 का भी मिलेगा, और जो साइज में आप बोलिएगा वो साइज में आपको मिल जाएगा। और पॉलीशीट का क्वालिटी देख सकते हैं दोस्तों आप, ये पॉलीशीट जो है एक साइड से थोड़ा सा स्मूथ कम रहता है, और जो इधर आप देख रहे हैं प्लास्टिक का लेयर लगा हुआ है, इधर से बहुत ज़्यादा चिकना है। आप जब ये पिक्सल अंदर से डालोगे तो ये सीट को निकाल दोगे तो ये आपका पिक्सल बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट करेगा और अच्छा देखने मिलेगा। ठीक है, तो मैं ये नहीं हटाना चाहता हूँ कि ये किसी और का ऑर्डर का है, तो ये पिक्सल को मैं इसके बारे में अब चलिए दोस्तों, मैं इसका वायरिंग डायग्राम, मैंने इसमें पिक्सल कैसे लगाना है, मैं चलिए मैं आपको पूरा डिटेल से बताता हूँ। इसमें कैसा एसएमपीएस लगाना है, कंट्रोलर कहाँ लगाना है, वो सब चीज़ मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। आपको वायरिंग डायग्राम दिखाता हूँ कि मैंने किस में किस प्रकार का वायरिंग किया है। दोस्तों, मेरा यहाँ से पिक्सल स्टार्टिंग हुआ है, मैंने फर्स्ट पिक्सल यहाँ से डाला है, वो ऐसे करते हुए पूरा एस कनेक्शन में ऐसे ऐसे होते यहाँ पे हमारा पिक्सल एंड हुआ है। अगर आप चाहते हैं तो दोस्तों या पिक्सल को आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, ऐसे भी मतलब यहाँ से स्टार्ट करके आप ऐसे घूम के भी जा सकते हैं। ठीक है, आपका चॉइस है, आप कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने इस पे एक यहाँ पे मैं डाटा निकाल लिया हूँ, और ये हमारा एक पॉजिटिव नेगेटिव है। और दोस्तों, ये जो वायर देख रहे हैं, इससे मैंने ये जहाँ पे मेरा पिक्सल स्टार्ट हो रहा है तो वहाँ पे पिक्सल पे आप देखते होंगे कि प्लस और माइनस का वायर निकल रहता है, तो आप वायर को मैंने अटैच करते गया है, जैसे जैसे यहाँ पे देख रहे हैं इसी प्रकार में मैं सारा में कर दिया हूँ। और मैं इसलिए इसको डाला हूँ ताकि हमारा पिक्सल का जो पावर सप्लाई जो इसमें कनेक्ट होगा तो वो जाके, जैसे क्या होता है कि पिक्सल एलईडी वो धीरे धीरे कम करके ग्लो कम हो जाता है, एम्पियर डाउन हो जाने के कारण वो ग्लो नहीं करता है, और वो हमारा कलर पता नहीं चलता है कि वो किस कलर का जल रहा है, वो एम्पियर डाउन हो जाता है तो दिखता नहीं है। इसीलिए मैंने ये कनेक्ट किया है, आप भी इसको कनेक्ट करें। और मैं आप इसके लिए एक वाईफाई कंट्रोलर लाया हूँ। मतलब वाईफाई कंट्रोलर आप सस्ता वाला भी जो नॉर्मल मार्केट में मिलता है, आप वहाँ से वो भी कंट्रोलर जो मैं भी बेचता हूँ सस्ता वाला, वो भी यूज कर सकते हो। बट मैंने इसमें वाईफाई कंट्रोलर इसलिए लगाया हो ताकि आप देख सकते हो कि मैंने इसको 12-24 में चलाया, तो इसमें किस प्रकार का इफेक्ट आता है वो भी आप देख लेना वीडियो में। इसमें मैं जब इस पर लाइट दूंगा, पावर दूंगा, तो आपको इसके वाईफाई के इफेक्ट भी दिख जाएंगे, कैसे कैसे 12-24 में हमारा इफेक्ट आता है। दोस्तों, वायरिंग बस ऐसा ही है। मैंने यहाँ पे पावर सप्लाई यूज किया है, देखिए यहाँ से मैं ये पावर सप्लाई से कनेक्ट किया हूँ, बस इसी तरह का। अब इसमें पावर डालता हूँ, मैंने इसमें पावर डाल दिया, ये हमारा मॉड्यूल ऑन हो गया है। अब दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि इसमें डिजाइन आ रहा है। दोस्तों, मैं अब ये बोर्ड को पलट देता हूँ, सीधा करके आपको दिखाता हूँ कि इसमें किस प्रकार का डिजाइन है। अगर ये वीडियो में कुछ भी नहीं समझ में आया तो आप हमें पर्सनल भी मैसेज कर सकते हैं। अगर आपको ये जो गणपति में यूज होगा या आप दिवाली में या कुछ भी नया भी आइटम खरीदना हो तो आप हमें कांटेक्ट करें। अगर कुछ भी आपको ये वीडियो में नहीं समझ में आया तो मतलब आप ज़रूर कमेंट करें, कमेंट सेक्शन में जाके हमें ज़रूर कमेंट करें। अगर आपको वीडियो कैसा लगा वो भी ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और आपको मैं कोशिश करना चाहता हूँ कि आप इसके जो इफ़ेक्ट है वो कैसे है वो लास्ट तक ज़रूर देख लें। ठीक है दोस्तों, मैं
आप जो इफ़ेक्ट है वो देख लें। धन्यवाद।